फ्रेंड्स ये ऑरेंज पैकेजिंग में जो कॉफसिल कफ सिरप है ये नॉर्मल खांसी के लिए काफ़ी इफेक्टिव होता है। जैसे फ्रेंड्स आपको आज कोल्ड एंड कफ हुआ और नेक्स्ट आपको गले में खराश होने की वजह से खांसी हो जाती है फ्रेंड्स, तो डेफिनेटली आप क्विकली इसको लीजिएगा, ये बहुत जल्दी आपको रिलैक्स कर देने वाला है। अगर आपके बच्चे को ऐसा खांसी होता है कोल्ड कफ की वजह से तो 2 से 5 साल की बच्चे की अगर उम्र है फ्रेंड्स तो आप उसको 2.5 ml दे सकते हैं गुनगुने पानी से 2 से 3 बार खाना खाने के बाद। लेकिन अगर आपका बच्चा 5 साल से बड़ा है तो आप 5 ml की क्वांटिटी दे सकते हैं गाइज, और अगर आप एडल्ट हैं तो डेफिनेटली आप इसको जो है 10 ml ले सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये क्विकली रिलैक्स करता है। और अदरवाइज फ्रेंड्स आप अपने डॉक्टर से भी कंसल्ट कर सकते हैं। मैंने डॉक्टर रेकमेंडेड बच्चों के लिए कफ सिरप अभी प्रीवियस वीडियोस में शेयर किया है फ्रेंड्स, तो आप उनको भी चेक कर सकते हैं।